तो हेलो गाइस, कैसे हो सब लोग। होपफुली आप लोग सब लोग ठीक हो, अपने अपने घर में हो और बहुत ही बढ़िया हो। तो चलिए आज शुरू करते हैं आज का नया वीडियो, जो कि ये फिलिप्स का साउंड टेस्ट करने वाले हैं। एक होम थिएटर है, बहुत ही अच्छी क्वालिटी का होम थिएटर, इसका साउंड टेस्ट करने वाले हैं आज हम लोग। तो देखते हैं इस होम थिएटर में क्या क्या है। इसमें इधर 2 स्पीकर, इधर 2 स्पीकर, 4 स्पीकर है। और इधर तो लग जाती है मेमोरी कार्ड, इसका बेस इसका बोर्ड, और इसका वायर आप लोगों को दिखा देता हूँ पीछे जाके थोड़ा सा। देखिए ये है इसका वायर, जो कि 4 स्पीकर का है। इसका मेन लाइन का वायर देखो, और ये मैनुअल का बहुत कुछ है, देखिए एफएम वगैरह सब कुछ है। तो इसका अब साउंड टेस्ट करके देखेंगे हम लोग आज। चलो शुरू करते हैं। इस स्विच को ऑन कर दिया, देन हमारा होम थिएटर ऑन हो गया। ओके, देन हम लोग करने वाले हैं इसका साउंड टेस्ट। तो चलिए इसका रिमोट इधर है, इसका रिमोट, इस रिमोट से ऑन करने वाला है। इसको हम लोग ऑन कर दिया। ऑन करके देखिए इसका गाना बजाएंगे, देखो एक अच्छा सा साउंड देख रहे हो गाइस, बहुत ही अच्छा साउंड है। इसका पीछे की तरफ देखो, सब कुछ खोल दिया मैंने, सब कुछ खोल दिया। इसका बेस देखिए गाइस, इसको हटाते हैं साइड में। इसका बेस देखिए गाइस, देख रहे हो, बेस भी बहुत ही अच्छा बेस है गाइस। तो इसमें एक स्पीकर लगा के देखते हैं क्या क्या हाल चाल है इसका। ओके, एक स्पीकर, ओनली एक स्पीकर। तो गाइस देखिए इसका एक स्पीकर का साउंड देखिए गाइस, बहुत ही बढ़िया साउंड क्वालिटी है। देखिए बहुत ही अच्छा साउंड है। उसके बाद देखते हैं क्या होता है। बेस फुल करते हैं, लेट मी चेक। एक और स्पीकर कनेक्ट करके देखते हैं। ओके, और इसका 2 स्पीकर। ओके, इधर है, इधर है। देन 2 स्पीकर का साउंड चेक कीजिए, सिनेमैटिक एंजॉय कीजिए। तो गाइस इस होम थिएटर को लेके इसके बाद बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो आने वाली है गाइस। तो आप लोग प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए एंड शेयर कीजिए। जल्दी जल्दी लाइक कीजिए, ओके, जल्दी जल्दी गाइस। टाटा, बाय बाय, सी यू।